अगर रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन नहीं होते तो शायद आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमारे बीच नहीं होते, क्योंकि कुछ समय पहले मोदी जी चीन गए थे, जहां पुतिन ने उन्हें अपनी कार में बैठने के लिए कहा और करीब 1 घंटे तक बाहर नहीं निकलने दिया। उस दौरान पुतिन ने मोदी जी को चेतावनी दी थी कि अमेरिका उनके खिलाफ एक बड़ी साजिश रच रहा है। यहाँ तक कि भारत में तख्तापलट की तैयारी भी की जा चुकी है, ठीक वैसे ही जैसे बांग्लादेश और नेपाल में हुआ था। कहा जाता है कि पुतिन की इस चेतावनी की वजह से मोदी जी एक बड़े खतरे से बच गए। और अभी कई खबरों में यह बताया जा रहा है कि एक अमेरिकी एजेंट जो कि बांग्लादेश में मारा गया, वह नरेंद्र मोदी को निशाना बनाना चाहता था। लेकिन रूस ने एक बार फिर भारत का साथ देकर यह साबित कर दिया कि वो हर मुश्किल दौर में भारत के साथ खड़ा है।